वहाँ निकली यार। हाँ हो गया शुरू। ये पकड़िए बस अच्छे से एकदम, ऐसे नहीं, ऐसे पकड़ो, ऐसे पकड़िए सर जी, ऐसे और ऐसे, ठीक है। कैमरा पीछे ऑन है, वो वीडियो चल रहा है, ये पकड़िए इस तरह से चारों पे पकड़ रही दिखाते चलेंगे उधर ना। से भी ग्रिप पकड़ लीजिए, इधर से भी, हाँ कोई ऐसे करके। चलो ठीक है, हम पकड़े हुए हैं। चलो अब डरिएगा मत, कुछ नहीं होने वाला, घबराइए मत, ठीक है। बस उसको उधर उधर रैपिड एक बार सब, जब रैपिड दिखाएगा सबको घुमा देख लो सब। बस ओके, फर्स्ट रैपिड रोलर कोस्टर इधर से। स्टॉप स्टॉप। अब सीधा, अब बस आप ये रैपिड टाइम बोला ना, कोई साउंड नहीं। उधर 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 चारों तरफ बस करते रहिए, और स्टिल रखिएगा कैमरा, ज्यादा हिलाएगा नहीं पिक्चर नहीं आएगा, ठीक है। पूरा उस पे फोकस है उधर। सब लोग कमांड सुनेंगे, जिसको अंदर बाहर होगा उसको अपनी सीट बैठ के पैड लेंगे, ठीक है। ध्यान से पूरा। ओके, चेस। बोलो गंगा मैया की जय, की जय, की जय। सर ठीक है ना, आप पे पूरा है मेरा 18,000 का। अरे यार भैया बातें मत करो यार। लॉक योर फीट, पेट में ऊपर पकड़ो, थोड़ा नीचे पकड़ो। ए उल्टा पैर क्यों लगाया? एकदम वहाँ से ध्यान रखिए, उसको पैर पैर करो। हाँ ऐसे एकदम कस के सर। चलिए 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 सर जी, थोड़ा नीचे रख लीजिए, और नीचे थोड़ा कर लीजिए। कोई नहीं, चलो वो देखिए मजबूती से करिएगा, कुछ नहीं सही से। होता। ओके, स्टॉप। आगे पीछे नहीं सर जी, आगे पीछे नहीं, अब सामने, सीधा अब सामने लीजिए, सामने बस। अरे कैमरा देख लो प्लीज, फास्ट मोड करना, ठीक है। ठीक है, कैमरा ये पकड़े, हम कर लेंगे। कैमरा बस आप देखते रहिए बस। आप टेंशन मत लीजिए, जम के पकड़े रहिए। फॉरवर्ड फास्ट। कितनी होगा? चलो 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 फॉरवर्ड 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 करिए। स्टॉप स्टॉप। बस कैसा लगा? मजा